हिचकी। गज्जू हाथी को लगी हिचकी, हिच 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 हिचकी। लोलो बोला क्या हुआ भाई, किसने पकड़ी ये चिपकी चिपकी। हिचा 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 हिचकी, उड़ गई टोपी चटक बटक की। लोलो बोला अरे संभल जरा, तू तो लाए भूकंप की खटकी। गज्जू बोला अब क्या करूं, गज्जू बोला पानी भरूं। लोलो बोला पानी भरूं, गज्जू बोला पानी भरूं। गज्जू ने पिया घुट घुट घुट, फिर आई छींक आछी ढूंढ। हिचा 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 हिचकी, फिर आई वापस चिक चिकी। लोलो बोला रुक हंसा दूं, हंसी भगाए हिचकी किचकी। हे लोलो हंसाए, हा हा हा। गज्जू मुस्काए, हिक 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 के। धीरे धीरे हिचकी दूर दूर भाग जाए। हिचा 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 हिचकी, भाग गई दूर छप छप की। लोलो बोला शाबाश गज्जू, अब खाएं फल मीठे रस की। हिचकी भागी मस्ती आई, मस्ती में कितनी ताकत भाई। लोलो गज्जू बोले वही, हिचकी गई अब खेले सभी।